WD वेदर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आज 24 अगस्त के लिए वर्तमान मानसून की स्थिति और मौसम के पूर्वानुमान के बारे में बात कर रहा हूं। अच्छी तरह से चिन्हित निम्न दबाव का क्षेत्र दक्षिण पश्चिम राजस्थान और आसपास के क्षेत्रों में स्थित है। बंगाल की उत्तरी खाड़ी के ऊपर एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। मॉनसून की ट्रफ अब दक्षिण पश्चिम राजस्थान के मध्य भागों कोटा, भोपाल, जबलपुर, जमशेदपुर और वहां से दक्षिण पूर्व की ओर बंगाल की उत्तरी खाड़ी में अच्छी तरह से चिन्हित निम्न दबाव क्षेत्र के केंद्र से होकर गुजरती है। प्रभाव के तहत आज दक्षिण पश्चिम राजस्थान में व्यापक रूप से हल्की से मध्यम वर्षा के साथ छिटपुट भारी वर्षा होने की संभावना है। पूर्वी उत्तर प्रदेश, उप हिमालयी पश्चिम बंगाल में छिटपुट भारी वर्षा के साथ व्यापक रूप से हल्की से मध्यम वर्षा की संभावना है और आज ओडिशा में भारी से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, तटीय कर्नाटक, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, पूर्वोत्तर राज्यों, तमिलनाडु में अलग अलग स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा की संभावना है। केरल में आज भी भारी से बहुत भारी वर्षा होने की संभावना है। अभी के लिए इतना